क्या हुआ अनुदा? मोटू कहाँ गया? मोटू इधर ही होगा यार। अभी तो मैंने दाना डाला है। और अभी कहाँ गया इसका छोटा वाला बच्चा है? अरे और तुम्हें पता है? इसको भी नहीं पता। कहाँ गया भाई? कहाँ गया? कहाँ गया? किधर गया? किधर गया? हंसा कहाँ है यार? मिल नहीं रहा, कहीं नहीं दिख रहा। किसको प्यार कर रही हो? अरे ये बारिश से छुप के नीचे बैठा हुआ है। हनुदा तुमने मुझे बताया क्यों नहीं यार? देखो भाई, इधर बैठा है छुप के बारिश से, ठीक है। और एक यहाँ बैठा हुआ है। और पूरी जो ना एवरी में इसको हमने ढूंढ लिया, मैं मिल ही नहीं रहा था भाई।